देख सकते हैं भैया मेरा मीटर का काम हो चुका है, मीटर बताना लगा है। ये मीटर मेरा चालू हो गया है। इसमें सप्लाई का दिक्कत था गाड़ी में, गाड़ी सप्लाई छोड़ रही थी। सब रेडी हो गया है, आप देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है गाड़ी में, सब ओके हो चुका है।